अम्मा बाद औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सर्दी के हवाले से पहले बात हुई थी पहली वीडियो में आपसे, और आपको इसके लिए 3 टिप्स बताए थे कि कैसे आप सर्दी से बच सकेंगे, और एक मेडिसिन बताई थी जो आपको सर्दी से सेफ़ रखेगी। जब सर्दी लग जाए यानी आपको ठंड लग जाए तो आपको क्या अलामत आपको नज़र आएंगी। उसमें से सबसे अहम यह है कि आप सबसे पहली अलामत जो आपको नज़र आएगी उसमें ये होगा कि नाक बहेगा, नाक से बार बार पानी आएगा। इसके अलावा छींकें आएंगी, हल्का सर दर्द होगा, हल्की हल्की खांसी नज़र आएगी, और बाज़ दफ़ा छाती में हल्की हल्की आवाज़ आएगी, गर गर की आवाज़ छाती को देखने में नज़र आएगी। और बच्चों में ज़्यादा ये होगा कि बच्चों में जब सोते वक्त बच्चों की छाती से आवाज़ निकलेगी, आपको महसूस होगा कि अब छाती आवाज़ दे रही है। तो ये अलामत आपको मिलेगी जब ठंड लग जाए, सर्दी लग जाए। अब चलते हैं इसकी मेडिसिन की तरफ। ये मेडिसिन, होम्योपैथिक मेडिसिन इतनी इफ़ेक्टिव है, आपको फ़ौरन आपको आराम मिलेगा। इसके लिए सबसे पहली जो मेडिसिन है इसका नाम है एकोनेट। एकोनेट बड़ों के लिए 2 कतरे सुबह दोपहर शाम, और बच्चों के लिए 1 कतरा सुबह दोपहर शाम। ये बड़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। इस दवाई नाक बहे, बार बार नाक आए, नीचे आए, छींकें आनी शुरू हो जाए, इससे फ़ौरन आराम देगी। उसके अलावा दूसरी मेडिसिन जो है वो है इलियम सिपा 30। इसका तरीका बर ये है कि बड़ों ने अगर इस्तेमाल करनी है तो 2 कतरे सुबह दोपहर शाम, और बच्चों के लिए 1 कतरा सुबह दोपहर शाम। ये भी नज़ला ज़ुकाम फ्लू के लिए बड़ी इफेक्टिव मेडिसिन। इसके अलावा आप चलते हैं तीसरी मेडिसिन, उसका नाम है एंटीएमटाट 30। ये जो मेडिसिन है ये छाती में अगर आवाज़ आ रही है, खर खर की खांसी हो रही है, और नज़ले ज़ुकाम के लिए ये बड़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। इसका तरीकाकार भी यही है कि अगर बच्चों में आप इस्तेमाल करेंगे तो 1 कतरा सुबह दोपहर शाम, अगर बड़ों के लिए इस्तेमाल करेंगे तो सुबह दोपहर शाम 2-2 कतरे। ये मेडिसिन है होम्योपैथिक मेडिसिन। इसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह आपको फ़ौरन आराम मिलेगा।